children. Today, this is class 6 chemistry. Today again, I am going to take further topics. First topic, practical application of chemistry in our daily life. How chemistry affected in our life practically. See, there are so many areas in our life where chemistry is affected. Means making food, jams, whatsoever in food industry. First I am taking food industry. In food industry like food, jam, pickles and food, cheese, butter. These all are making through the process of chemistry. In cloth industry also, textile industry, again this chemistry is entered and there are so many like dyeing, कपड़े को dye करते हैं, making of clothes. Here also chemistry is used. You know, in any area, in petrol, diesel, in any area you can see where the chemistry is affected. You know, we are living with the subject chemistry. From arise to sleep. सुबह से लेकर रात तक में हम क्या करते हैं? We are dealing with the word of chemistry. Okay, means converting raw material into food, converting raw material into an object for the use. Okay, so these are the practical application. Okay, wherever you are moving, you can see there in your book there are so many examples of practical application of chemistry. Okay, in cylinder, in tires, wherever you can see LPG, the chemistry is used. Now second, what is food and chemistry? Food and chemistry, बहुत important है children. Food and chemistry. आप समझते हैं कि whatsoever we are taking, how this chemistry is infected. तो food, like you know what is balanced diet? Balanced diet, you know everyone I think you know. But then again I am saying balanced diet. हमारी बॉडी को क्या क्या चाहिए children? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, फैट. दीज द फूड डेफिनेशन आई एम राइटिंग. फूड विच कंटेन ऑल न्यूट्रिशन. Which contain all nutrition in proper amount is called balanced diet. It's called balanced diet. Nutrition, kya hoge bachcho? These are the nutritions. Means, meri body ko kya kya chahiye? Carbohydrate. फॉर एनर्जी, एनर्जी चाहिए तो मुझे क्या चाहिए बच्चों? कार्बोहाइड्रेट. प्रोटीन फॉर बॉडी बिल्डिंग, मीन्स फॉर मेकिंग योर मसल स्ट्रॉन्ग. ठीक है, विटामिन्स, विटामिन्स कैन गिव यू मोर एनर्जी टू डू योर वर्क. मिनरल्स लाइक वाटर, मिल्क, दीज आर इंक्लूडेड इन मिनरल. फैट मतलब बहुत सारी चीजें हैं. यू नो यू आर टेकिंग मेयोनीज, चीज, बटर, घी, दीज आर इंक्लूडेड इन फैट. Now, carbohydrate is also two type. Carbohydrate is also of three types. One is starch, cellulose. Okay, I'm discussing two topic only. Starch, cellulose. Okay, so what is starch? What is starch? This is starch. Third is sugar. I'll take third also. Starch, cellulose, sugar. Starch is used for making your clothes stiff. Stiff means कपड़ों को देखा tight बनाने के लिए हम उसको starch में डालते हैं. ठीक है, starch हम homemade भी बना सकते हैं. Like rice से जो water निकलता है, after making the rice जो water निकलता है वो कैसा काम करता है? Act like a starch. तो उससे क्या होते हैं बच्चों? कपड़े stiff होते हैं. सेलुलोज ठीक है, स्टिफनेस के लिए. उसको किसमें यूज करते हैं? स्टिफनेस के लिए. सेलुलोज कहाँ यूज होता है स्टूडेंट्स? फॉर मेकिंग द पेपर कार्डबोर्ड.
फॉर मेकिंग द पेपर कार्डबोर्ड। ठीक है, कार्डबोर्ड पेपर ये सारी चीजें किससे बनती हैं? सेलुलोज से। शुगर, शुगर किसमें होता है? स्वीटनिंग के लिए। शुगर इज यूज फॉर स्वीटनिंग द फूड, मिठाई, रसगुल्ले। दीज आर हियर व्हाट इज यूज्ड। शुगर इज यूज फॉर मेकिंग स्वीट। नाउ प्रोटीन, प्रोटीन यू नो इट एक्ट एज अ हार्मोन, इट एक्ट एज अ हार्मोन, इट इज वेरी यूजफुल फॉर बॉडी मेकिंग, बॉडी बिल्डिंग, फॉर द हाइट, फॉर योर मसल स्ट्रॉन्ग। दिस प्रोटीन इज यूज, यू नो इट इज अ हार्मोन, प्रोटीन इज अ हार्मोन। कभी सुना है किसी को डायबिटीज डिजीज होता है? किसी को क्या होता है बच्चों? डायबिटीज होता है। दिस डायबिटीज इज कॉज्ड, डायबिटीज का क्या कारण है? वहां पर इंसुलिन हार्मोन बॉडी से रिलीज नहीं होता है। बॉडी से कौन सा हार्मोन रिलीज नहीं हो रहा है अभी? इंसुलिन। इंसुलिन नहीं रिलीज हो रहा है, इसलिए क्या हो रहा है, पेशेंट को डायबिटीज हो गया है। ठीक है, पेशेंट को क्या हो गया बच्चों? डायबिटीज। ओके, लाइक दैट विटामिंस मिनरल एंड फैट। ओके, दीज आर यूज्ड, दीज आर द फूड विच इज रिलेटेड टू केमिस्ट्री एंड वी आर गोइंग टू इनटेक। अगर कमी होगी तो हम किससे सफर करेंगे? वी विल सफर फ्रॉम डिजीजेस। ओके, मिल्क, सीरियल्स, बटर्स, यू दीज आर द फूड वेयर केमिस्ट्री इज यूज्ड। नाउ फूड प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेटिव। फूड प्रोसेसिंग, प्रोसेस्ड फूड, कभी घूमने जाते हो तो कोई पूछता है प्रोसेस्ड फूड क्या है? बन, बर्गर भी है, बर्गर में जो बन होता है, चीज होता है, दीज आर द फूड प्रोसेसिंग। ठीक है, बर्गर में बन होता है, चीज होता है, और लाइक यू नो पाव, ब्रेड, दीज आर द प्रोसेस्ड चीज। मीन्स हमने किसमें चेंज किया है? ग्रेन्स को। अगर जो ग्रेन्स दिख रहा है, जो खेतों में ग्रेन्स होता है, उसको हमने वीट फ्लोर में कन्वर्ट कर दिया ना, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? प्रोसेसिंग। उसको क्या बोलते हैं बच्चों? प्रोसेसिंग, कन्वर्जन। ठीक है, हमने क्या कर दिया बच्चों? कन्वर्ट कर दिया है। ठीक है, प्रोसेस्ड फूड, समझ में? रॉ मटेरियल को फूड में कन्वर्ट करना। किसमें किसमें कन्वर्ट करना बच्चों? रॉ मटेरियल को फूड में कन्वर्ट करना। रॉ मटेरियल को किसमें कन्वर्ट करना है? फूड में। उसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? फूड प्रोसेसिंग। ठीक है, ना सिक ना अनदर टॉपिक इज प्रिजर्वेटिव। व्हाट इज प्रिजर्वेटिव? प्रिजर्वेटिव मीन्स प्रिजर्व करना, उसे खराब नहीं होने देना। देर आर सो मेनी मेथड्स ऑफ प्रिजर्वेशन। सम ओल्ड मेथड लाइक फर्मेंटेशन, इडली डोसा बनाते समय फर्मेंट करते हैं, तो हम क्या कर रहे हैं? प्रिजर्व कर रहे हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म में से उसके कॉन्टैक्ट में नहीं आने दे रहे हैं। ठीक है, सॉल्टिंग कर रहे हैं, सॉल्टिंग अचार में नमक डाल के रखते हो तो अचार खराब नहीं होता है। स्मोकिंग करते हैं, मीट वगैरह को हम कैसे प्रिजर्व करते हैं? थ्रू द मेथड ऑफ स्मोकिंग। ठीक है, थ्रू द मेथड ऑफ स्मोकिंग वी प्रिजर्व मीट। ओके, सॉल्टिंग, यू नो फर्मेंटेशन और एंड एयर टाइटनिंग ऑल्सो। हम एयर टाइट बॉक्स में अगर चिप्स या कॉर्न ऐसा कुछ रखते हैं तो क्या होता है? इट इज ऑल्सो प्रिजर्व। समझ में आई बात? लाइक टूडेज सोडियम बेंजोएट वी आर यूजिंग फॉर द प्रिजर्वेटिव। ओके, सोडियम बेंजोएट, साइट्रिक एसिड, वेनेगर फॉर द प्रिजर्वेटिव। ओके, सो देर आर सो मेनी मैथड्स ऑफ प्रिजर्वेशन। ठीक है, फर्स्ट इज लाइक फर्मेंटेशन, अनदर इज लाइक सॉल्टिंग, एंड अनदर इज लाइक यू नो एयर टाइटनिंग, अनदर इज लाइक सोडियम बेंजोएट, साइट्रिक एसिड, विनेगर। थ्रू दिस यस जो वाइन बनते हैं, चीज़ जो वाइन वगैरह बनते हैं ना, तो वो कैसा होता है? प्रोसेसिंग होता है। ठीक है, ओके, प्रोसेसिंग तो हमने कर लिया है, तो प्रिजर्वेटिव में हम इन सारी चीज़ों को प्रिजर्व करके रखते हैं। ठीक है, प्रिजर्वेशन, द मैथड ऑफ प्रिजर्वेशन थ्रू द प्रिजर्वेटिव। ये प्रिजर्वेटिव से क्या होगा? द फूड विल गेट प्रिजर्व एंड नॉट बी स्पॉइलेज। स्पॉइलेज मीन्स खराब होना, इट विल नॉट बी स्पॉइल्ड। ओके चिल्ड्रन, प्लीज रिवाइज ऑल दिस एंड टुमारो आई विल टेक अनदर। थैंक यू।